हेलो बटरफ्लाइज, ये पार्ट 2 है अनबॉक्सिंग का। इन सबकी अनबॉक्सिंग वीडियो चैनल पे जल्दी आएगी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। और मैं कंफ्यूज हो रही थी कौन सा खोलूँ, तो आज मैं इसको खोलने वाली हूँ। ये भी मैंने मीशो की सेल में से ही ऑर्डर किया है 9 रुपीज़ का। देखो मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया, आप लोग देख सकते हो। और अगर आप लोगों को भी कुछ ऑर्डर नहीं हो रहा है ना सेल में से, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं बहुत ही जल्द अपने टिप्स शेयर करूँगी, जिसे मैंने सारे ऐप से ऑर्डर किया, लाइक मिंत्रा, शॉप से, फ्लिपकार्ट। तो ये देखिए मुझे लिपस्टिक रिसीव हुई है। इतने बड़े बॉक्स में इतना छोटा सा पैक था लिपस्टिक का। इसकी शेड वगैरह मैं सब पिन कमेंट में मेंशन कर दूंगी। और मुझे ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी, इसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी, इसकी स्मेल सब शेड बहुत ही ज़्यादा। मैं इसका 5 आउट ऑफ 5 रेट करूँगी। बस ये थोड़ा छोटा पैक था, जिस चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी। इसका शेड भी बहुत ही अच्छा था। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय, हरे कृष्णा।